देखिए क्या हुआ जब इन लोगों ने पटरी में मुड़े हुए लोहे को रख दिया, जिसकी वजह से ये ट्रेन आगे ही नहीं बढ़ पाई और वहीं पे फंस गई। दरअसल ट्रेन एक्सपेरिमेंट के इस चैनल ने इस एक्सपेरिमेंट को किया, जिसमें सबसे पहले इस मुड़े हुए लोहे को इस पटरी में रखा गया और जब ट्रेन चली तो थोड़ा सा चलने के बाद ये ट्रेन रुक सी गई, लेकिन फिर ट्रेन इस लोहे की चद्दर का पापड़ बनाते हुए आगे निकल गई। मतलब इतना मोटा लोहा भी एक ट्रेन के सामने कुछ नहीं है। लेकिन अगर इस स्टील की मोटी रॉड को रख दें तो क्या होगा, आइए देखते हैं। तो पहली बार में तो ये रॉड ट्रैक से फिसल के गिर गई, लेकिन आप देख सकते हो कि दूसरी बार में ट्रेन का पहिया इसमें चढ़ गया। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक्सपेरिमेंट में यूज की गई ट्रेन कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं बल्कि एक पर्सनल ट्रेन है। और पहली बात तो ये कोई ट्रेन है ही नहीं, ये बस एक इंजन है एंड इसका यूज केवल एक्सपेरिमेंट के लिए ही किया जाता है।